वाह, ये तो इतना प्यारा ट्रैक्टर है। खेत की तरफ, शायद नर्सरी की तरफ यू टर्न ले लिया है। यहाँ से सारे रोपा को हमको दूसरी खेत में उगाने के लिए यहाँ से ले जाना है। सभी रोपे को एक एक कर यहाँ से ले जाते हैं। चलो धीरे धीरे से सभी रोपे को इस ट्रैक्टर के ट्रॉली के अंदर हम डाल देते हैं और यहाँ से लेकर हम खेतों में इसको उगाने के लिए चल निकलते हैं। देखो कितना प्यारा ट्रैक्टर है। शायद वो जगह आ गई है जहाँ पर इस रोपे को सभी को उगाना है। सभी यहाँ पर अच्छे अच्छे खड्डे भी है। चलो एक एक कर सभी रोपे को यहाँ पर लगा देते हैं। बाद में मिट्टी वगैरह डाल देते हैं ताकि सभी पेड़ अच्छी तरह से यहाँ से हो सके। वाह, कितना जगह यहाँ पर अच्छी है और यहाँ पर सभी को उगाने की बहुत अच्छी जगह मिल गई है हमको। चलो यहाँ पर एक और जेसीबी भी आई गई है। इसके ज़रिए बीच में से सब कुछ ठीक हो जाएगा। चलो खेत में बीच में से मिट्टी वगैरह सबको हटा देते हैं। कितनी प्यारी जेसीबी है, वो कमाल करती है। हमारे लिए सभी मिट्टी को बीच में से हटा देता है। ये जेसीबी भी कितना प्यारा है। चलो लगाते हैं अब दूसरा फेरा। वाह, ट्रैक्टर ने यू टर्न ले लिया है। चलो यहाँ से इस नर्सरी में से पेड़ को निकाल कर, छोटे छोटे पौधे हैं पौधे, चलो उसको निकाल कर खेतों में उगाने के लिए यहाँ से ले जाते हैं। सभी पौधे को यहाँ से निकाल देते हैं। धीरे धीरे से एक एक कर सभी पौधे को यहाँ से निकाल देते हैं। बाद में चल पड़ते हैं खेतों की ओर और खेत में इस सभी पौधे को उगाना है हमको। चलो वो जगह आ गई है। अब यहाँ पर सभी पौधे को उगाना है। ट्रैक्टर भी हमारा कितना प्यारा और कमाल का है। वो जहाँ पर बुलाते वहाँ पर वो ट्रैक्टर आ जाता है। चलो अब पौधे को यहाँ पर उगाते हैं। एक एक कर सभी पौधे को यहाँ पर उगा लेते हैं। चलो ये जेसीबी को भी बुला लिया है, वो भी बीच में से फिर से मिट्टी हटा देगा। कितना प्यारा जेसीबी है, वो भी बड़ा कमाल का है। बड़ी कमाल दिखाता है ये जेसीबी। उसने कमाल दिखा दी, बीच में से मिट्टी को हटा दी। चलो अब खड्डा बड्डा बढ़ा देते हैं। चलो अब लगाते हैं दूसरा फेरा। ट्रैक्टर ने यू टर्न ले लिया है। कितना प्यारा ट्रैक्टर है। चलो अब आ पहुंचा है नर्सरी के नज़दीक। यू टर्न ले लिया है। अब जितने पौधे बचे हैं सभी पौधे को यहाँ से निकाल देते हैं और खेतों में उगाने के लिए चल पड़ना है हमको। पहले सभी पौधे को ट्रैक्टर की ट्रॉली के अंदर डाल देते हैं। चलो जल्दी से इस पौधे को भी डाल दो। और भी कितना प्यारा है ये ट्रैक्टर, और भी कितने काम अभी बाकी है। चलो सभी पौधे को यहाँ से निकाल दिया है। अब चल पड़ते हैं खेतों के ओर। यहाँ पर खेत आ गई है। चलो अब यहाँ पर सभी पौधे को डाल देते हैं और एक एक कर सभी को खड्डे के अंदर डाल देते हैं ताकि बारिश की समय है तो सभी पौधे ठीक से उग पाएंगे। सभी वाहनों यहाँ पर आ गए हैं। चलो एक एक कर यहाँ से हटाना है। ये पानी पीने वाला टाका है। चलो इसको रख देते हैं। उसके अलावा सभी वाहन को यहाँ से हटा देते हैं। चलो इस पौधे बसे हैं तो इसको नर्सरी के अंदर भेज दिया। इस जेसीबी भी बड़ा कमाल का है, पावड़ा जेसीबी। चलो उसको भी दूसरी जगह पर लेकर चलते हैं। इस रोलर को भी यहाँ पर कुछ काम नहीं है, लेकिन इस खेत के आगे जो मिट्टी का बड़ा वाला ये है ना, उसको सही करने में ये बहुत मददगार है। चलो इसके ज़रिए सभी अच्छी तरह से मिट्टी को अच्छी कर देते हैं। चलो अब ये पानी का टाका है। सभी पौधे को पानी पिला देते हैं। पहले इस जेसीबी को दूसरी जगह पर छोड़ देते हैं। बाद में टाका के ज़रिए सभी पौधे को पानी पिलाना है।
उसे पानी पिला रहा है। कितना प्यारा टाका है, वो भी बड़ा कमाल का है, सभी पौधे को पानी पिला रहा है। इस तरह से सभी पौधे जल्दी से उग पाएंगे। वाह, बड़ी कमाल का है टाका। एक एक कर सभी पौधे को पानी पिला दिया है इसने। देखो, सभी पौधे को पिला दिया। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर दे।